क्या दिक्कत है? मेरे गर्दन में बहुत दर्द रहता है। क्या दर्द रहता है? गर्दन में यहाँ पे पूरे अच्छा बहुत बस इतने के लिए इतनी दूर आई है। ये बहुत सारी चीजें बोलते रहती है, मेरे पैरों में दर्द हो रहा है, मेरे हाथों में दर्द हो रहा है। अब इसको होल बॉडी ट्रीटमेंट दो, क्या करूँ? वो तो आपको बेस्ट लगे। डॉक्टर ने कहा पानी ये कम पीते इसलिए होता है पैरों में भी दर्द है, बॉडी में इसको पेन रहता है। अच्छा लगा दे, हाथ लगाने दर्द है? करती रहती है, हाँ दर्द है। दर्द है? ऐसे दर्द है? ना दे मुझे ना लेना तेरा करा रहा है। She's having the cervical neck pain as well pain in the whole of the body. I'm going to fix the problem. First of all, I will check. करने डरियो मत, रिलैक्स रिलैक्स। चाची चाची और रिलैक्स कराइए अपनी चाची बड़ी मम्मा बड़ी मम्मा ले अपनी बात तो याद है कर ली है। हाय मम्मी करिए। एज कितनी है तेरी? 14 करता तो तेरी पूरी होती है ये। अब ना बेटे डरना नहीं है, ठीक है? बिल्कुल रिलैक्स हो जाएगा। धूप आ रही है तो उसमें गर्मा ही है, इधर धूप नहीं है ना, धूप में गर्मा ही है। आई मम्मी ना डरना नहीं बेटे, रिलैक्स बैठ जा बिल्कुल, हाथ गोदी में रख ले। रिलैक्स, कमर सीधी कर, दिल्ली कर। आई मम्मी आई मम्मी चट आवाज है। ये नहीं देखते थे, ये कहाँ ये मम्मी वाले दर्द का है? मम्मी वाला दर्द कहाँ बैठ तो चले जाए। सीधी बैठ, सीधी कम कम सीधी बैठ। हाँ ना तो होता है मन्नत मन्नत वो जो मांगते हैं, तेरे को मांग के लिए लगता है इसीलिए मन्नत करते हैं। तेरे होने से पहले मन्नत मांगी थी पापा मम्मी ने, इसलिए तेरा नाम मन्नत रख दिया, पता तेरे को? इसलिए रखा ना, देखा मैं अंतर जानी। रिलैक्स बेटा रिलैक्स, एकदम तोड़े और ठीक है ना, और साइड और ठीक लग रही है ना? कोई गल पेन थले जा रही है अभी, कोई गल वेट बिल्कुल ढीला। छोड़ना नहीं बेटा, ये आज छोड़ना नहीं है, ठीक है? बॉडी रिलैक्स, टांगे नीचे रहने दो, पैर नीचे रहने दो, पीछे आने कोई नहीं गिरने दो। हाँ जस्ट रिलैक्स, बिल्कुल रिलैक्स हो जाए, बॉडी रिलैक्स छोड़ दे। हाँ बिल्कुल रख लीजिए,
ढीला बिल्कुल सी बड़ी टी शर्ट सामने देख ढीला शर्ट अंकल नहीं बस अच्छा कर ढीला तो थोड़ा नहीं फिर ना बेटे फिर तो खराब हो जाए थोड़ा ढीला ढीला शर्ट ढीला कौन है ढीला शर्ट छोड़ ढीला थोड़ा कट सारी स्पाइन खुली है बस आया ना मजा मैं तो दर्द हो गया हाँ दर्द कहाँ हो गया ठीक हो गई दर्द हो गया कहाँ दर्द होता यहाँ हो गया ये तो ठीक हो गया दर्द ठीक हो गया अब ये माइंड खुल गया ना यहाँ से कान खींचे थे मैंने तेरे सही खींच गए थे आवाजें की थी उन्होंने ये दर्द ठीक हो गई बस यहाँ पर ही है कहाँ पे यहाँ पे दर्द की इधर इधर अब देखता है तब कोई नहीं अभी ठीक है कोई बात नहीं वैसे ठीक हो कि देख गर्दन देख कहाँ पहुँच गया पीछे ओ माय गॉड रोते इतनी दूर यहाँ कितनी गर्दन दूर है अरे पैर का हाथ ही लगे कमाल नहीं हो गई ये मेरी हड्डी चटचटी वाली चटचट क्यों वाली इसमें चटनी लगी हुई थी तो वो थोड़ी सी हड्डी आवाज है वो बोल रहा ऐसी आवाज नहीं देखो हाँ मैं भी बताता हूँ अब इसकी बॉडी में पेन कम हो गया बेटा देखा कहीं भी है अब दर्द है उतना अब तो आराम मिल रहा है ऐसे हाँ, दर्द आज तो रात मिल रहा है इधर ही दर्द है उसको कोई बात नहीं ठीक है बात नहीं है कौन तो बैठ कैसा लगा बड़ा अच्छा लगा है अच्छा लगा गर्दन ठीक लग रही है गर्दन तो ठीक है बस इधर दर्द से आपका मुश्किल दर्द होता है अच्छा हमेशा होता है अच्छा तीन कमरों का फ्लैट अच्छा है तीन कमरों का फ्लैट अच्छा है मतलब खुला खुला सब नहीं है अच्छा है दरवाजा भी उसमें खोल रखा है सर ये दरवाजा बंद कर दें रोशनी के लिए नो प्रॉब्लम बेटा ठंडी हवा ठंडी लग रही है हाँ। मेरे को पसीने आ रहे हैं तो आप तो मेहनत कर रहे हैं ये खाली बैठे हो हम मेहनत कर रहे हैं पसीने से आ रहे हैं मैं ऐसे हूँ मन्नत मन्नत मैं आता है मन्नत क्या है तू सारी जगह से बज रही है हैं? हंसना बेटे टाइट नहीं करनी बॉडी
बन गई है। थोड़ा सा नीचे आ जा, थोड़ा सा नीचे आ जा। नहीं अंकल, ढीला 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 ना बेटा, ढीला ढीला बाबू रे बाबू। मैंने लूज छोड़ दिया। नहीं थोड़ा ना, ढीला थोड़ा कुछ नहीं करना, मैं आपे करूंगा ढीला जो छोड़ दे। छोड़ ढीला। ये ठीक है। हाँ, अब तो नहीं हो रहा भी? नहीं। अब तो नहीं हो रहा। साइड में उधर ठीक है ना? खाना यहाँ भी तो पेन नहीं होती थी कहते। अब बोलिए देखो, अब बोलिए। इतनी नहीं होती थी, कभी कभार। हाँ कभी कभार हो रही थी। तेरी उम्र के हिसाब से वो कभी कभार बहुत है ना। ओ मम्मी, चल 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 उधर मुझे तो सीधी लेकर आ जा। साइड साइड में सीधी ले, नहीं साइड में। साइड प्रॉपर्ली लेकर साइड से। हाँ, यहाँ भी निकल गया कुछ, हैं? ना ना उधर उधर ले। गलत वो हो जाएगा बेटा, ऐसे नहीं करते हो, प्रॉपर्ली। मसल बेटा तुम लोग बेटा ना। अरे जाओ ठीक है। दर्द था तेरे कमर में, इतनी मेरे पीछे नहीं है। She was having pain in lower back area, no? पर इधर घूम जा। हाँ relax relax बेटा। ना relax ना पे कर मेरे को ढीला छोड़ दे। छोड़ देता है। ऐसे घूम। सीधी हो जा। ये भी जानता है।
इसको अच्छा यार तू तो बचेगी नहीं। हाँ कौन सी क्लास में पढ़ती है? मैम कौन से स्कूल में पढ़ती है? नहीं ब्लैक अब इसको टाइफाइड भी हो गया तो हॉस्पिटलाइज भी रह के आई। रिलैक्स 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 सांस लो। हाँ ये इसमें तो कुछ नहीं है। हाँ कुछ नहीं हुआ यार। ये देख पता लगा पता खुल गई। ये देख हिप देख। अब ये नहीं। हाँ देख ये हिप होगी ना खुल गई ना। रिलैक्स ये ढीला छोड़। अगर हिलेगी तो देख ले मैं दोबारा करूँगा। छोड़ दिया तो। हाँ यार नहीं है। बाबू थोड़ा सा थोड़ा थोड़ा। क्या ले आए मुझे? अरे मम्मी अरे मम्मी। हाँ अब ठीक होगी ये। अब नहीं ले रहे ढीली ढीली हुई है। हाँ। ओह ओह नहीं उठाने कर देता। नहीं। इधर घुटना में ढीला हो गया। ऐसा लग रहा है कि तल तो अबे पे रिलैक्स हो गया है बिल्कुल लूज कर दे मुझे को। डर लग रहा है मुझे दर्द हो जाता है। कौन नहीं वो दर्द तो दर्द दूर कर रहा हूँ। ये देखिए डांस कर रही है तेरी बॉडी। ये देख जितना डांस करेगी उतना ज्यादा दिखेगा। ध्यान रखिएगा। हाथ नीचे रिलैक्स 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 बेटा। ढीला छोड़ दे। थोड़ी इधर हो जा। मेरा पता कितना जोर लग गया। सांस चढ़ने में ये ढीला छोड़ सांस छोड़। हुआ सांस आ गया ना। नीचे नीचे थोड़ी और नीचे। अब क्या होगा? अब देखता हूँ थोड़ा सा और कुछ करके एक उठा। अमनदीप अब तेरी गर्दन दबाई जाएगी। नहीं नहीं अमन आइए बेटे। थोड़ा देर लता हो गया जोड़ के लता नहीं नो कुछ नहीं होगा। ना मेरा काम बाप, करे फिर। ना मेरा गोपाल ना रे मेरे गोपाल ले इतनी प्यारी बहन है पता है। मैंने तो सिर्फ प्यारी आगे बोलो ऐसे ना। भी जाने देंगे। ये- आप खींच दोगे मैंने ना ना ये ना, मैंने- ना, प्यारे ना, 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 मैंने प्यारे देखा, मैंने प्यारे देखा। प्यारे प्यारे बच्चों को मैं बिल्कुल नहीं खींचता। आपने तो खींचा अब मैंने मैं देखा। थोड़ी टांगा नेड़े लाया। हाँ बस बेटा टाइट नहीं करना। रिलैक्स जस्ट रिलैक्स। मैंने तो ऑनलाइन हाँ है। ये पेट से सांस ले। हाँ पेट हाँ वेरी गुड। बड़ी अच्छी बच्ची है ये तो बड़े अच्छे तरीके से कर रहा है। वो वैसे नोटिस ही है। ढीला छोड़ दे बड़े को। हाँ करके सांस लेती रह लंबे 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 आंखें बंद मुंह बंद जीभ लगा क्यों कट जाएगी और को खींचिएगा मतलब तो हो जाएगा। क्या?
लगाती हूँ जैसे रिलैक्स बेटा रिलैक्स ओ माय गॉड तू लंबी हो गई और सारे के सारे अटक गई थी। इधर घूम जा नहीं ना हो जा एक बार कर देता हूँ तेरे को क्योंकि तू इतनी दूर से आई है इतनी प्यारी बच्ची है तो तेरे को करना पड़ेगा ना दूसरी तरफ और कूलिंग से कई बार ना वो हो जाता है टाइट ओके हाँ ऐसे नहीं सर साइड लेके हाथ नीचे लगा के लेटे साइड लेके हाँ ऐसे साइड में हमेशा ऐसे उठना बेड से इसको नीचे करना ये हाँ ऐसे हाँ ये देखा कहीं बात पड़ा नहीं हाँ नहीं ऐसे मत करो हाँ, एक हाँ खड़ी हो कानों पे आ जाए एक बार नहीं ये मत करो नहीं अरे नहीं थोड़ा सा अरे नहीं ठीक अरे है करो उसके खिंचाव लगेगा थोड़ा सा मेरी मेरी कमर टूट गई थी नहीं तू ढीला ढीला ओ चल ऊपर नहीं उठाता नहीं ऊपर उठा दो बस ये मत करो बस ये अब कैसा ये देखो अब इसको कहीं दर्द है अब दर्द है कहीं दर्द है साइड में करते हुए यहाँ पे दर्द भी है ये देखो ये तो आदमी लगा दे दी थोड़ा थोड़ा तो है नहीं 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 चलो शेयर करो टेल द पीपल Say hi. हाउ आर यू फीलिंग नाउ I am feeling very well हाँ and it seems that I have lost many weights. okay really she's a very pretty child there she was having a lot of problems she was having the thyroid problem also she was feeling pain when I was touching anywhere she was feeling pain now she is pain free she was having the cervical problem and now she is feeling better Yes. that was good how was the treatment Treatment was very good. I am watching it Great. good Um, good good. I have been able to fix your problem, huh?